मम्मी को फ़ोन कर लेता हूँ, रुको रुको। मम्मी को फ़ोन लगाता हूँ। मेरी मम्मी कहाँ है? हेलो मम्मी। हाँ। अरे हाँ बोलो बेटा, मैं आ रहा हूँ। मैं तुम्हारे लिए खाना जो है बंदोबस्त कर रहा हूँ, जल्दी आओ मम्मी, मुझे बहुत भूख लगी है। अरे रुको बेटा, मैं बहुत जल्दी आ जाऊँगा। मैं थोड़ा खाना ठीक कर लेता हूँ। मैं जल्दी जल्दी जाऊँगा, अपने बेटे को खाना खिलाऊँगा। आज बहुत मेरा बेटा जो बहुत भूख लगा हुआ है, आज जल्दी घर जाना होगा। बेटा क्या हुआ? मैं आ गया। चलो बेटा, चलो इसको साफ़ कर लो। तो बेटा जल्दी जल्दी इसको साफ़ कर लो, फिर मैं इसे अच्छा से पकवान बनाऊंगा। सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना, तभी मैं इसे बना लेता हूं। लेकिन आप मुझे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, मैं फिर आऊँगा। हेलो भाई।